لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. برادران الإسلام، آج بتاريخ 28 جمادى الأول 1441 هجري مطابق 24 جنوري سن 2020 کے اس اجتماع جو المكتب التعاوني لدعوة والإرشاد وكرة الجاليات يعني اسلامك گائیڈنس سینٹر حائل کے زیر اہتمام بعد نماز جمعہ اس خوبصورت سے آڈیٹوریم میں منعقد ہوتا ہے یا ہو رہا ہے. اس میں میں اپنے اسی سابقہ موضوع پہلے موضوع کی وضاحت کروں گا. پچھلے ہفتے درس میں میں نے یہ بات بتائی تھی کہ دعائیں قبول کیوں نہیں ہوتی، کون سی وہ باتیں ہیں، کون سے وہ اعمال ہیں، کون سی وہ چیزیں ہیں جو دعاؤں میں رکاوٹ بنتی ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں دعائیں کیوں قبول نہیں ہوتی، ایک بات میں نے بتائی تھی حدیث کے حوالے سے کہ بندہ جب حرام خور ہوتا ہے، حرام کھاتا ہے کسی بھی طرح سے، تو حرام خور کی دعا اللہ قبول نہیں فرماتا ہے. اور وہ حدیث میں میں نے بتایا تھا کہ آدمی لمبا لمبا سفر کرے گا، پورا گندا حال، غبار آلود لگے گا، وہ آسمان کی طرف ہاتھ اٹھا کے کہے گا کہ یا رب یا رب. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ مطعمہ حرام، اس کا کھانا حرام کا، اس کا کپڑا حرام کا، اس کا پینا حرام کا، وغذی بالحرام، اس کی غذا حرام کی، فانا یستجاب لہ، تو کہاں سے اس کی دعا قبول ہوگی؟ کپڑا حرام کا، کھانا حرام کا، پینا حرام کا، خون حرام کا، غذا حرام، تو کہاں سے اس کی دعا قبول ہوگی؟ تو ایسے لوگوں کی دعا اللہ تعالیٰ قبول نہیں فرماتا ہے. اگر آپ اپنی دعاؤں میں تاثیر چاہتے ہیں، اثر چاہتے ہیں، تو اس کے لیے ضروری ہے کہ یہ تمام سب چیزیں چھوڑیں، یہ تمام سب چیزیں چھوڑیں، تبھی آپ کی بات اور آپ کی آواز اللہ تبارک و تعالیٰ تک پہنچے گی. یہ میں نے بتایا تھا. دوسری چیز جو دعاؤں میں رکاوٹ کا سبب بنتی ہے وہ ہے اخلاص کی کمی. اخلاص کی کمی کا مطلب یہ ہے کہ آپ دل سے دعا نہیں مانگتے. بعض لوگوں کو آپ نے دیکھا السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، نماز کے بعد اللہم آمین، تو اللہم آمین جو امام کہتا ہے وہی آمین آمین کہتے ہیں، ان کو خود پتہ نہیں ہوتا امام کیا مانگ رہا ہے. خود سے اگر کبھی دعا بھی کرتے ہیں تو ہاتھ یوں پھیلائے ہوئے ہیں اور نظر جو ہے آسمان کی طرف ہے یا دیوار کی یا کھڑکی کی طرف یا رنگ و روغن کی طرف یا پھول پتی کی طرف ادھر دیکھ رہے ہیں ادھر دیکھ رہے ہیں. ویسے دعا قبول ہوتی ہے، دعا مانگنے کا سلیقہ ہوتا ہے، طریقہ ہوتا ہے. اگر آپ سے اگر میں آپ کے پاس آؤں اور آپ سے کہوں بھائی صاحب آپ یہاں سامنے بیٹھے ہیں، میں آپ کے سامنے ہاتھ جوڑی بناؤں، بھائی صاحب مجھے 100 روپے دے دیں، 10 روپے دے دیں، 50 روپے دے، تو آپ مجھے ایسے دے دیں گے؟ میں آپ کی طرف دیکھوں بھی نہیں، پیٹ کر کے یا ادھر ادھر دیکھوں، مجھے 10 روپے دے دو، دیں گے آپ تھپڑ دیں گے اٹھا کے؟ منہوس آدمی. چنانچہ پیشہ ور بھکھاریوں کو دیکھو کیسے بھیک مانگتے ہیں، رونا بھی نہیں آتا تو رو دیتے ہیں. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اپنے رب سے مانگو، اور اللہ نے فرمایا قرآن کریم کے اندر فدعوا اللہ مخلصین لہ الدین، اللہ تعالیٰ کو پکارو اس کے لیے عبادت کو خالص کرتے ہوئے. مخلص اخلاص صرف اللہ سے، امیدیں وابستہ رکھو صرف اللہ سے، اپنے تعلقات مضبوط رکھو، صرف اللہ کو سمجھو روزی دینے والا، صرف اللہ کو جانو. یہ نہیں کہ اللہ سے بھی مانگو اور غیروں کے سامنے بھی، غیروں سے بھی مانگو. اس لیے اخلاص چاہیے، اخلاص مطلب صرف اللہ. ایمان چاہیے کہ مجھے دینے والا کون ہے؟ اللہ، اللہ ہی دینے والا ہے، کسی اور کے بس کی بات نہیں، اسی کو پکارو، اللہ ہی کو پکارو، یا رب اے اللہ
ये नहीं किया उस पाप मुझे बेटा दे दो या फलाने बाबा हमको। अरे बांग्लादेश में भी तो बहुत सारे बाबा होंगे कि नहीं, कहाँ है बांग्लादेशी भाई लोग? हाँ हेलो, वही उतर रही है ऊपर से, बड़े गौर से सुन रहे हो आंखों बंद करके माशाल्लाह। रात को कहाँ थे? ज्यादा काम किए हो? मैं पूछ रहा हूं बांग्लादेश में भी बाबा लोग हैं कि नहीं है? मजार उजार दरगाह, सबसे मशहूर दरगाह किसकी है जहां सब लोग जाते हैं? है? किसकी है, कौन है जो मशहूर है, कहां पे? चलो बाबा। हाँ वो तो बहुत असली बाबा भी है वहाँ। पीर मुरीद दरगाह घाट मेरे को नहीं चाहता मैं वो। नहीं मैं, मुझे पता है आप नहीं चाहते। इंडिया बांग्लादेश पाकिस्तान, अरे वो तो इंडिया का तो मैं जानता हूँ, पाकिस्तान का वो जानते हैं, लेकिन बांग्लादेश बांग्लादेशी बाबा उतने मशहूर नहीं नजर आ रहे। जैसे हमारे यहाँ वो अजमेरी बाबा हैं एक राजस्थानी, और पाकिस्तान में वो लाहौरी हैं, हैं? दक्षिण एशिया में ज्यादा है। हाँ लेकिन बांग्लादेश में कौन है जो सबसे ज्यादा मशहूर है? उसका भी हम इतना या नहीं, आपको नहीं मालूम? आपको मालूम? मुझे इसको पता नहीं भाई क्या उसको मैं ज्यादा से ज्यादा सही बात नहीं कर सकती। नहीं नहीं बराबर, हम भी कहा नहीं गए तो क्या हुआ भाई? शराब नहीं पी है मालूम है तो क्या मतलब, शराब भी नहीं पहचानते कि ये शराब? देखो अच्छा करने के लिए जरूरी है बुरा भी जानना भाई। आपको आपको बुरा नहीं मालूम होगा कि ये बुरा है तो आप कैसे उससे बचोगे? कोई शराब को पेप्सी पेप्सी कोला पकड़ा देगा आपको, गिलो पेप्सी कोला है, अब आप पी के मस्त नाच रहे हैं, घूम रहे हैं, तड़क रहे हैं, तो चलो यार छोड़ो। बहरहाल नहीं बताना चाह रहे, मत बताओ, हम पता लगा लेंगे। हाँ जो मशहूर बाबा नहीं है, एक से एक मशहूर, हमारे यहाँ तो सब बंगाली बाबा टीवियों के ऊपर बकायदे काला जादू वो पीला जी, जो बंगाली नहीं होता उसे भी बंगाली लिख देते हैं बंगाली बाबा, क्या कहते हैं मशहूर कदमों में है ना सबसे काला जादू वही का माना जाता है। तो मौलवी साहब जो बात कर रहा ना, आवाज बयान कर रहा, वो भी सुनने का दिल नहीं करता। क्यों? एक मौलवी दूसरा को बोला तेरे टू भी लंबा है, तेरे टू भी तेरा है, तो एक दूसरा को बदनाम गाते रह गए। तो हदीस नहीं है, कुरान नहीं है, कोई दिन भर बोल के अपना टाइम गुजार देगा, तो अल्लाह खुदा का नाम जो है ना नहीं लेता। सही मुसीबत है। तो इखलास और लिल्लाहियत ये बहुत जरूरी है, अल्लाह ताला के साथ मुखलिस होना चाहिए। अल्लाह ही बेटा बेटी देने वाला है, अल्लाह ताला ही भला करने वाला है, अच्छा करने वाला है, अल्लाह ही दिलाता है। अल्लाह रब्बुल इज्जत इसलिए फरमा फला तदउ मअल्लाहि अहदा, फला तदउ मअल्लाहि अहदा, अल्लाह तबारक व तआला के सिवा किसी को मत पुकारो, कि अल्लाह ताला के साथ किसी को भी मत पुकारो, सिर्फ अल्लाह को पुकारो, उठते बैठते अल्लाह ही को याद करो, अल्लाह से मांगो, अल्लाह से दुआ करो। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तारफ तारफ इलल्लाह फिर रखा यारिफुका फिर शिद्दा। हाँ अल्लाह ताला को खुशी में, अल्लाह ताला को खुशी में याद रखो, जब खुश हो तो अल्लाह ताला को याद रखो, जब यानी क्या मतलब अल्लाह को याद रखो, खुशी में अल्लाह को याद रहो, नहीं शराब पीते रहो अल्लाह अल्लाह करते रहो, नहीं मतलब जब अल्लाह नेमतें दे सब कुछ दे दे तो अल्लाह के हदूद को याद रखो, हद से तजावुज ना करो, गुरूर ना करो, घमंड ना करो, हराम खोरी में ना जाओ कि पैसा आ गया अय्याशी करो, जिनाकारी करो, शराब पियो, लोगों के ऊपर जुल्म करो, ना अल्लाह के हदूद का ख्याल रखो। यह है अल्लाह को याद रखने का मतलब कि अल्लाह देख रहा है, अल्लाह देख रहा है इस तरह से। और खुशहाली में अल्लाह के हुकूक की रियायत करो तो इस वजह से अल्लाह तुम्हें सख्तियों में याद रखे, जब तुम्हारे ऊपर मुसीबत आएगी तो अल्लाह तुम्हें याद रखेगा।
اور حدیث میں آتا ہے صحیح حدیث میں, جس میں جو حدیث قدسی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ بندہ مجھے نوافل کے ذریعے قربت حاصل کرتا ہے, نوافل کے ذریعے بندہ میری قربت حاصل کرتا ہے, میرے سے قریب ہوتا ہے, نفل صدقہ نفل کر کے, روزہ نفلی روزہ رکھ کر کے, ٹھیک ہے, اللہ بندہ کیا کرتا ہے مجھ سے قریب ہوتا ہے, نمازیں سنت ادا کر کے, فرض تو ادا ہی کرتا ہے لیکن اس کے ساتھ ساتھ سنت بھی ادا کرتا ہے, نوافل بھی ادا کرتا ہے, اس کے ذریعے سے بندہ میرا قرب حاصل کرتا ہے, میری نزدیکی حاصل کرتا ہے. تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جب بندہ مجھ سے قرب حاصل کرتا ہے, نزدیکی حاصل کرتا ہے, تو میں اس سے محبت کرتا ہوں, صدقہ کرتا ہے. خیر زکات تو دینا فرض ہے, وہ تو دیتے, اس کے علاوہ اگر آپ کا کفیل آپ کی تنخواہ کے علاوہ روزانہ 10, 50, 20 دیا کرے, کھانا کھلائے, کبھی جوتا لے آئے, کبھی شرٹ لے آئے, کبھی کپڑا لے آئے, کبھی لالا کے دیا کرے, بلینکٹ لے آئے, تو تنخواہ الگ, تو آپ کو خوشی ہوگی کہ نہیں ہوگی, بولو, بہت خوشی ہوگی. بلکہ اگر وہ کچھ نہ بھی کہے تب بھی کام کرو گے دل لگا کر کے, اگر وہ تھوڑا کہتا ہے تو آپ زیادہ کرو, ایک گھنٹہ زیادہ کرنے کو بولتا تو 2 گھنٹے کر لیں گے, کیا مشکل ہے, میرا مالک مجھے دیتا ہے. تو اللہ تعالیٰ ایسے ہی سمجھنے کے لیے بات کو, اللہ جب اللہ کو خوش کرو گے, اللہ کے حکم کو مان کر کے, اللہ کی تابعداری کر کے, اللہ کی فرما برداری کر کے, تو جو بھی تم مانگو گے اللہ دے گا, نہیں بھی مانگو گے تو بھی اللہ دے گا, وہ سب سے بڑا ہے. سمجھ بات آئی؟ تو اخلاص ہونا چاہیے, اخلاص کا مطلب یہ ہے اللہ ہی سے مانگو, اللہ ہی سے پکارو, اللہ ہی کو پکارو, اللہ ہی سے سب کچھ طلب کرو. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا جوتے کی نال بھی تمہیں, جوتا جوتا ہے نا, جوتا جوتے کے نیچے وہ نال ٹھکائی جاتی ہے لوہے کی, جیسے گھوڑے کے تلوے میں, اس میں ایڑی میں پیر میں نال ٹھکاتے ہیں, ایسے اللہ کے نبی نے فرمایا وہ تلا بھی چمڑے کا یا لوہے کا اگر مانگنا ہے تو اللہ سے مانگو, کسی سے مانگو, کوشش کرو, صبر کرو اللہ سے. اب آپ اس سے اندازہ لگائیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کس قدر اپنی امت کے لیے چاہت رکھتے تھے توحید کے تعلق سے کہ اللہ سے تمہارا رشتہ مضبوط ہو جائے. تو اللہ کے نبی نے فرمایا کہ بندہ نوافل کے ذریعے میرا قرب حاصل کرتا ہے. نفل, نفل کہتے ہیں زائد چیز, نفل کہتے ہیں زائد, فرض سے جو زائد ہو اس کو کیا کہتے ہیں, نفل. تو نفل کے ذریعے, چاہے وہ نماز ہو, چاہے وہ صدقہ ہو, چاہے خیرات ہو, چاہے دعوت الی اللہ, کچھ بھی ہو جو آپ کے اوپر فرض نہیں ہے, روزہ ہو, زکات ہو, روزہ ہو, اس کے ذریعے بندہ میرا قرب حاصل کرتا ہے تو میں اس سے محبت کرتا ہوں, تو میں اس سے محبت کرتا ہوں. لہذا جب میں اسے محبت کرتا ہوں تو میں اس کا کان بن جاتا ہوں, اللہ, اس کا کان بن جاتا ہوں جس سے وہ سنتا ہے, میں اس کا کان بن جاتا ہوں جس سے وہ سنتا ہے, میں اس کی آنکھ بن جاتا ہوں جس سے وہ دیکھتا ہے, میں اس کا ہاتھ بن جاتا ہوں جس سے وہ پکڑتا ہے, میں اس کا پاؤں بن جاتا ہوں جس سے وہ چلتا ہے, اور اگر وہ کچھ مانگتا ہے تو میں اسے ضرور بضرور دیتا ہوں, اور اگر وہ مجھ سے پناہ مانگتا ہے تو میں اسے پناہ دیتا ہوں, یعنی پناہ دیتا ہوں یعنی اس کی حفاظت کرتا ہوں, اس کا کوئی بال بھی بیکا نہیں کر پاتا, وہ میری پناہ میں آ جاتا ہے. پناہ مطلب اللہ کی نگرانی میں آ جاتا ہے, اللہ کی حفاظت میں آ جاتا ہے. تو جو اللہ کی حفاظت میں آ جاتا ہے اللہ اسے بچاتا ہے, اللہ اسے بچاتا ہے. یہ حدیث صحیح بخاری کے اندر, اور یہ صحیح حدیث صحیح بخاری کے اندر ہے, اور اسے حدیث قدسی کہا جاتا ہے. تو آپ اندازہ لگائیے کہ فرض تو فرض ہے, ادا ہی کرنا ہے, آپ اس کے اوپر جو نوافل ادا کرتے ہیں اس سے آپ اللہ کے محبوب بندے بن جاتے ہیں. تو جب بندہ اللہ کا ہو جاتا ہے, من کان للہ کان اللہ له, جو اللہ کا ہو جاتا ہے اللہ اس کے لیے ہو جاتا ہے.
मैं उसके हाथ बन जाता हूँ, कान बन जाता हूँ, आंख बन जाता हूँ, पैर बन जाता हूँ, इसका मतलब क्या है? अल्लाह आपके हाथ पांव बन जाता है, इसका मतलब ये नहीं है। इसका मतलब ये है कि मैं उसका हाथ बन जाता हूं जिससे वो पकड़ता है, मतलब यानी इस हाथ पर उसके हुक्म की, वो अपने हाथ से वही काम करता है जो अल्लाह की मर्जी होती। बात समझ में आई? ये ना कहना है जैसे कि कभी कह दो मैं तो सरापा अल्लाह हो गया भाई, चंद रकते पढ़कर चंद सदके खराद कर मैं अल्लाह हूं, औजु बिल्लाह अस्तगफिरुल्लाह। हाथ बन जाने का मतलब क्या है कि वो अपने हाथ से वही काम करता है जो अल्लाह का बोलो हुक्म होता है, जिससे अल्लाह राजी होता है, जो अल्लाह की रजा और खुशनुदी का सबब बनता है, वो वही हाथ से काम करता है। वो अपने आंख से वही देखता है जो अल्लाह को खुश करने वाली चीजें हैं, जिससे अल्लाह राजी हो। अपने कान से वही सुनता है जिससे अल्लाह खुश होता है, राजी होता है, बुरी बात गंदी बात नहीं सुनता। वो अपने पांव उन्हीं राहों पर लेके जाता है जिन राहों पर चलना अल्लाह को पसंद होता है, उन राहों पे नहीं चलता जो राहें हिलाकत और गुमराही और कुफ्र और शिर्क और बुराई की तरफ ले जाने वाली हैं, ना अपने पैरों से उन्हीं राहों पे चलता है जिन राहों पे चलने से अल्लाह राजी और खुश होता है। यह है मैं उसका कान बन जाता हूं, मैं उसका हाथ बन जाता हूं, मैं उसका पांव बन जाता हूं। यह है इस हदीस से मुबारक का मतलब। समझ बात आई? हाँ। फिर जब वो अल्लाह से मांगता है, इतना मुखलिस हो जाता है अल्लाह के लिए कि उसका इन्ना सलाती व नुसुकी व महयाय व ममाती लिल्लाह रब्बिल आलमीन, जिसमें अल्लाह ने फरमाया कि कुल इन्ना सलाती, नबी आप कह दो इन्ना सलाती, मेरी नमाजें, मेरी इबादत, मेरी कुर्बानियां, मेरा उठना, मेरा बैठना, मेरा जागना, मेरा सोना, मेरा मरना, मेरा जीना, किसके लिए? अल्लाह के लिए। तो जब बंदा सब कुछ अल्लाह के लिए हो जाता है, अल्लाह के हुक्म के ताबे हो जाता है, तो अल्लाह उसे लोगों से बचाता है, लोगों के शर से, लोगों के फितने से। फिर जब वो मांगता है तो अल्लाह उसकी दुआ को कबूल फरमाता है। तो मेरे अजीजों, इखलास बहुत जरूरी है। दुआ मकबूल क्यों नहीं होती? उसका दूसरा सबब ये भी है कि बंदा इखलास उसके अंदर कम होता है। नंबर तीन, दुआ कबूल क्यों नहीं होती? क्योंकि वो जो दुआ मांगता है उसे उस दुआ की कबूलियत पर यकीन नहीं होता। मांगते तो हैं आप, लेकिन आपका दिल कहता है मिलेगा नहीं मिलेगा, नहीं मिलने वाला है, इस तरह की बातें आपके दिल में आती हैं, यकीन नहीं आता। जबकि दुआ में यकीन होना चाहिए कि मेरा रब देगा मुझे, ये मेरे लिए खैर है तो मुझे जरूर देगा, इतना यकीन होना चाहिए। चुनांचे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उदउ अल्लाह व अंतुम मूकिनून बिल इजाबा, ऐ मेरी उम्मत के लोगों, अल्लाह से दुआ करो और कबूलियत के यकीन के साथ दुआ करो, मतलब यानी यकीन रखो कि तुम्हारी दुआ जरूर कबूल होगी, इतना यकीन होना चाहिए। बात समझ में आपका दिल, हमारा दिल दुआ मांगते हैं भाई, यकीन ही नहीं आता कि हमें मिलेगा नहीं मिलेगा, पता नहीं भाई, मांगते रहो आप, अल्लाह से मांगो, इसरार करो। चुनाचे वो दुआ जो गाफिल गफलत में नहीं, बस चलते फिरते बताई सही, बेदिली से मांगना, बेदिली से सवाल करना, ऐसी दुआ कबूल नहीं होती। यकीन के साथ दुआ करो कि मेरी दुआ जरूर कबूल होगी, मैं अल्लाह से मांग रहा हूं, इंशाल्लाह मेरा बेटा बीमार है या मेरी मुसीबत है, मुझे खाने को नहीं है, मेरी तनख्वाह कम है, या मेरा और किसी आप मांग रहे, या मेरे ऊपर मुकदमा है, मैं पता नहीं क्या होगा, मेरे को फला होगा ढका, अल्लाह पे यकीन रखो कि अल्लाह जरूर हमें निकालेगा यहां से, यकीन रखो। जब यकीन रखोगे तो अल्लाह ताला तुम्हें उसी यकीन के हिसाब से, उसी फिलीप और उसी क्या कहते हैं उसको, यानी विश्वास के साथ, तब अल्लाह ताला तुम्हारी दुआ कबूल करेगा। तुम्हारा दिल धक पक हो रहा है, मानेगा नहीं मानेगा, मिलेगा नहीं, ऐसा तो ऐसा नहीं होता। समझ में बात आई? यकीन। और एक जगह अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा इस हदीस की रावियां हैं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन अल्लाह युहिब्बुल मुल्हीना फिद दुआ, वो लोग जो दुआओं में इसरार करते हैं, इल्हाह करते हैं,
इसरार करते हैं, गिरेबाजारी करते हैं, मुंह बनाते हैं, रोने की रो करके मांगते हैं अल्लाह से और इसरार करते हैं मुसलसल, ये नहीं कि एक दफा मांग लिया, नहीं मुसलसल रट, जैसे बच्चा छोटा सा होता है ना, मां जहां जाती है उसके पीछे पीछे चॉकलेट दो, माँ के पीछे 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 चूल्हे में जाए बेडरूम में जाए पीछे पीछे लगा रहता है, कभी दामन पकड़ता है, कभी दुपट्टा पकड़ता है, कभी देखा है कभी आपने ऐसा मंजर देखा है, जिद करता है, रोता है, मुझे चॉकलेट दो, मुझे चॉकलेट दो मम्मी, मुझे चॉकलेट दो मम्मी, बाबा मुझे चॉकलेट दो बाबा, मुझे बाहर लेके करो बाहर लेके, चलो रोता है कि नहीं रोता है, आखिर बाप को रहम आता है, माँ को रहम आता है, अच्छा चल चॉकलेट नहीं भी है, कैसे कह दे नहीं है तो कोई दूसरी चीज दे देती है, लेके समझने के लिए आप मुसलसल जब अल्लाह से मांगोगे इसरार करोगे अच्छा, बाल बच्चे ऐसे भी होते हैं जो दूसरा बोला आ जा बेटा आ जा मैं तुझे चॉकलेट देता हूं, वो मुड़के भी नहीं देखता उधर, नहीं देखता उधर, देखेगा फिर अम्मी के पीछे जाएगा, अम्मी वहां चली गई तो वहां चला दौड़ गया है कि नहीं, कोई भी बुलाए नहीं जाएगा, लालच दे रहा है कुछ भी दे रहा है, उसका चाचा है या उसका मामा है आ जा जाएगा ना, ना वो देखेगा ऐसे देखेगा तो कैसे ऐसे ऐसे देख लेगा, वो भी देखता है उसके हाथ में है कि नहीं है, वो भी देखता है अल्लाह, ये एक अतना सी रहमत जो अल्लाह ने डाली है, 100 रहमतों में से एक रहमत, और उस एक रहमत के कई हिस्से करके जो तकसीम किए हैं अल्लाह ताला ने, ये उसका असर है, वो रब 99 रहमतों का अकेला मालिक है, उससे मांगो इसरार करो, इसीलिए अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि इन्नल्लाह युहिब्बुल मुल्हीना फी दुआ, जो लोग दुआ में तजर्रो इल्हा इसरार करते हैं, खुशो खुशो करते हैं, ज्यादा मांगते हैं, मांगते रहते हैं, मांगते रहते हैं, मांगते रहते हैं, अल्लाह ऐसे लोगों को पसंद फरमाते हैं, ऐसे लोगों को अल्लाह पसंद फरमाता है, लेकिन अल्लाह को छोड़कर जो इधर उधर जाके तुम्हारी बीवी तुमसे मांगे मांगे मेरे लिए ये ले आओ ये ले आओ, नहीं लाए दो चार दफा, वो जाके दूसरे दिन पड़ोसी से मांग के ले आई पहन ली और तुम्हारे सामने आके नखरे कर रही है, तुम्हें अच्छा लगेगा, बोलो लात मार के निकाल दो जालिम, मुझे लगता है कि जरूर कहीं ना कहीं तेरा कोई गलत ताल्लुक है पड़ोसी से, छोटी सी तुम्हारे पास गैरत है तुम बर्दाश्त नहीं करोगे, वो जो गैरतमंदों से भी बड़ा गैरतमंद है वो कैसे बर्दाश्त करे, भले तुम्हारा दोस्त ही क्यों ना लाके दिया तुम्हें पसंद नहीं आया, बल्कि बल्कि तुम्हें तो उस गैर तो शायद आप शक भी ना करें, अगर दोस्त लाके दिया तो आपको 101% शक हो जाएगा कि मेरे पीछे ये जरूर कुछ गड़बड़ चल रहा है, क्योंकि वो आता जाता है घर में, नहीं समझ बात, तो कोई ये ना कहे कि हम अल्लाह से नहीं, हम गैरुल्लाह से नहीं मांग रहे, वलीउल्लाह से मांग रहे, बाद लोग कहते ना तुम कहते हो गैरुल्लाह से मांगते, हम गैरुल्लाह से नहीं वलीउल्लाह से मांगते, तेरी बीवी तेरे दोस्त से मांगे तुझे अच्छा लगेगा बेगैर, ऐसे मर्द को दयूस कहते हैं जिसकी बीवी दूसरों के चौखटों में जाती है और वो देखता है, और दयूस के बारे में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि एक महीने की दूरी पर भी वो जन्नत की खुशबू नहीं पाया, एक महीने की दूरी पर जो अपने बीवी बच्चों में बेहयाई देखे और खामोश हो, तो जब अल्लाह ने इतना बुरा कहा है इस चीज को, तो वो अपने चौखट जो रहमुर रहमीन है जिसके चौखटों पे अंबिया नबी रसूल घुसने टेक के भीख मांगते हैं, उसके दर के मगता है रब्बे कायनात के, वो अल्लाह कैसे बर्दाश्त करेगा कि तुमको इधर उधर अपने मखलूक के दरवाजों पर ले जाके चौखटों के ऊपर तुम सजदे करते हो, चूमते हो मट्टियों को ढेरों को चादरों को, है अल्लाह तुम्हें भेजेगा वहां, यह नहायत ही बेगैरती और बेशर्मी की बात है अजीज़े अज़ीज़ान-ए-गिरामी,
दुआ इबादत है। दुआ क्या है? पुकारना क्या है? बोलो, हाँ, इबादत है और निजात का जरिया है। इसलिए जो भी दुआ से इराज करता है, दुआ नहीं मांगता है, अल्लाह ताला उसे नाराज होता है। तो नंबर एक, हराम खोरी छोड़नी। नंबर दो, इखलास होना चाहिए। नंबर तीन, दुआओं पर यकीन होना चाहिए, है ना। और नंबर चार, दुआ में इसरार होना चाहिए, पैदर पे हमेशा मांगते रहो, मांगते रहो, इसरार करते रहो अल्लाह ताला से। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया, वकाल रब्बुकुम उदउनी अस्तजिब लकुम। ए हबीब, लोगों से कह दो कि तुम्हारे रब ने यह बात बतलाई है कि मुझे पुकारो, आहो फुगा करो, चिल्लाओ, मांगो मुझसे, इसरार करो, रो, मैं तुम्हारी पुकार को कबूल करूंगा, तुम्हारी दुआ को कबूल करता हूं। इन लजीन यस्तकबिरून अन इबादती, और जो लोग तकबुर करते हैं, मुझसे नहीं मांगते, मुझसे दुआ नहीं करते, अल्लाह फरमाता है सैयद खलून जहन्नम दाखिलीन, ऐसे लोग जहन्नम में दाखिल। अल्लाह से न मांगने वाले, अल्लाह से तकबुर न करने वाले कहां जाएंगे? अल्लाह से तकबुर करने वाले कहां जाएंगे? जहन्नम में। इसी तरह जगह अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाया, उदउ रब्बकुम तदरुअन व खुफियतन, अपने रब को गिड़गिड़ा कर, आहिस्ता आहिस्ता मांगो, गिड़गिड़ा कर। अल्लाह के नबी दुआ मांगते थे, कुरान पढ़ते थे, तो ऐसा लगता था जैसे आपके सीने में जैसे खौलती हुई हंडी से आवाज आती है ना, खल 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 खल, आपके सीने से ऐसे आवाज आती थी रोने की, गिड़गिड़ाने की। जोर जोर से तो चिल्ला नहीं सकते ना, तो सिसक सिसक के, हबस हबस के, सांसों को रोक रोक के मांगते थे, आहिस्ता आहिस्ता से। इन्नहु ला युहिब्बुल मुअतदीन, अल्लाह हद से तजावुज करने वालों को पसंद नहीं फरमाता। ये फरमा, वदउहु खौफन व तमअन, और अपने रब को पुकारो डरते हुए और उम्मीद करते, लालच भी हो और डर भी हो। लालच और डर का फर्क मैं बताऊं, या लालच और डर का मतलब आपको समझाऊं मैं। हजरत उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं कि अगर मैदान महशर में कयामत के दिन अल्लाह पूरी दुनिया को जन्नत में जाने का हुक्म कर दे और एक बंदे को कहे ये जहन्नम में जाए, तो मैं अल्लाह से इतना डरता हूं कि कहीं मैं ही वो बंदा तो नहीं, कहीं मैं वो बंदा तो नहीं हूंगा कि अल्लाह मुझे जहन्नम में जाने का हुक्म दे दे। और लालच और उम्मीद, हसे सैयदना उमर फारूक आजम कहते हैं अल्लाह से मुझे इतनी उम्मीदें अच्छी हैं, इतनी अच्छी उम्मीदें हैं कि अगर सारी दुनिया को, सारे सरे महशर जितने भी लोग हैं, अल्लाह सबको कहे इनको जहन्नम में डालो और एक बंदे को जन्नत में डालो, तो मुझे उम्मीद है कि अल्लाह मुझे जन्नत में डाल देगा। समझ में आया कि अल्लाह से डर का मतलब क्या है और अल्लाह से उम्मीद रखने का मतलब क्या है? इस हद तक डरना चाहिए और इस हद तक उम्मीद रखनी चाहिए। फला तयस मिन रूहिल्लाह, लिहाजा उसी से लो लगाओ, अल्लाह की रहमतों से ना उम्मीद ना हो, वही हाजत रवा है, वही मुश्किल कुशा है, वज की रहमत से कभी मायूस नहीं होना चाहिए, और हर लम्हा, हर पल, हर घड़ी उसी से मांगे। वो बहुत गरीबुल नवाज, अमीरुल नवाज, मलिकुल नवाज, कुल्लुल नवाज वही है दुनिया में, कोई ना गरीब नवाज है ना कोई दाता है, वही सबसे बड़ा दाता है, वही सब सबसे बड़ा, वही सब। वल्लाहु यरज़ुकु मन यशाउ बिग़ैरि हिसाब, वही है कि जब ज़करिया मरियम के मेहराब में दाखिल हुए, जब जब जाते, कुल्लमा दखला ज़करिया अल मेहराब, ज़करिया अलैहिस्सलाम हजरत मरियम के घर कमरे में या उनकी नमाज पढ़ने की जगह में जब जब दाखिल होते, तब तब पाते वजदा इंदहा रिज़्क़न, उसके उनके पास किस्म किस्म के रोजियां रखी होती, फल फ्रूट खाने पीने के सामान,
तो एक दिन जकरिया ने कहा कि ये बेमौसम के फल आ रहे हैं, कहां से आ रहे हैं मरियम, ये तुम्हें कहां से आ रहे हैं, कौन देगा? तो मरियम अलैहि सलाम ने क्या कहा, मरियम अलैहि सलाम ने कहा قالت ان لك هذا, ये कहां से आ रहे हैं? قالت من عند الله, हाय हाय, मरियम ने कहा अल्लाह की तरफ से, अल्लाह भेजता है, والله يرزق من يشاء بغير حساب, अल्लाह जिसे चाहता है बेहिसाब रोजियां देता है, तो उसी अल्लाह से मांगो हर चीज। ये दुनिया वाले तुमको डंडा देंगे, लाठी देंगे, ताने देंगे, एहसान जताएंगे, ये दुनिया वाले तुम्हें आजादी भी नहीं देंगे, ये कुत्ते तो तुम्हें गुलाम बनाना चाहते हैं, ये वजीर, ये बादशाह, ये हुक्मरान, ये लीडर, गंदे चंदे लुटेरे टाकू तलीबार चोर बदमाश हैं, ये तुम्हें आजादी नहीं देंगे, ये तुम कुछ चाहते हैं गुलाम बना के रखेंगे। आजादी देने वाला कौन है? अल्लाह तुम्हें आजाद देखना चाहता है, उसने आजाद पैदा किया है तुमको, तुम आजाद रहो। गुलाम इंसानों ने इंसानों को गुलाम बनाया है, अल्लाह इन्हें जलील फरमाए, बोलो आमीन। ये भी गुलाम है, किसी के गुलाम है, अपने ऊपर वाले के गुलाम है, अमेरिका के गुलाम है, हैं माई बाप ऊपर वाले हैं। बहर इसलिए अल्लाह से डरोगे आजादी पाओगे, अल्लाह से डरोगे अल्लाह ही तुम्हें, अल्लाह को पुकारो, अल्लाह ही से मदद मांगो, अल्लाह से मदद मांगो और आपस में मोहब्बत करो, आपस में एक दूसरे से मिल करो और अल्लाह से दुआ करो, यकीनन अल्लाह ताला दुआओं को कबूल फरमाने वाला है। अल्लाह अज़्ज़ वजल से दुआ है कि अल्लाह ताला हमारी दुआओं में तासीर अता फरमाए और हमारी दुआएं कबूल फरमाए, हमें इखलास अता फरमाए, लिल्लाहि अता फरमाए। आमीन या रब्बल आलमीन, व सल्लल्लाहु अला नबियिना मुहम्मद व अला आलिही व सहबिही अजमईन, व अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।